हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं 7 टाइप्स ऑफ हैंड के बारे में। जैसे कि मैंने अपने पहले भी वीडियो में बहुत बार बोला है, अगर आप किसी व्यक्ति का नेचर या एटीट्यूड जानना चाहते हैं तो आप जब भी आप किसी हाथ से शेक हैंड करते हैं, उसके हाथ स्टिफनेस से, उसके हाथ कितना फर्म है, उसका हाथ कितना फ्लैबी है, सॉफ्ट है, उसका हाथ थोड़ा कोल्ड है या हाथ से पसीना स्वेट निकलता है, उससे बहुत कुछ व्यक्ति का नेचर, व्यक्ति का हाव भाव पता चल जाता है। अगर आप उसको भांप सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है। तो आज मैं उसी से सात 7 टाइप्स हैंड के बारे में बात करने वाला हूँ, जिससे इसमें आपको मैं छोटा सा शॉर्ट ब्रीफ दूंगा। बैक ऑफ द हैंड हो गया, फिंगर टिप्स हो गया, फिंगर का साइज हो गया, पाम का साइज हो गया। इससे आप एक व्यक्ति का नेचर, एटीट्यूड भी आप जान सकते हैं। पहले पहले हैंड आता है एलिमेंटरी हैंड। आप देख सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं, ये हो गया एलिमेंटरी हैंड। इसे हाथ कब दे सकते हैं, इसका पाम देखिए कितना छोटा है, पाम छोटा है, ऊपर से बहुत थिक है, बहुत थिक होगा, बहुत हार्ड होगा। ऊपर से उसका थंब का जो फिंगर टिप है वो भी छोटा होगा। तो ऐसा ऐसा भी जिसकी से अभी ऐसा पाम होगा तो उससे उस व्यक्ति का नेचर कैसा होगा ना, बहुत इजीली एक्साइटेबल होंगे। कंपेयर टू अदर्स इनका ब्रेन लेस डेवलप होगा, इसलिए इसकी वजह से ये वायलेंस करने के लिए बहुत इजीली रेडी हो जाएंगे। बहुत इनका माइंड थोड़ा हर चीज़ को नहीं, इतनी चीज़ें इतनी क्लियर से या इसको समझते नहीं हुए। इसके कारण मैं आपको इजीली बता देता हूँ। जब किसी का पाम बहुत स्टिफ होता है, हार्ड होता है, ऊपर से उनका थंब भी छोटा होता है, थंब छोटा होता है, ऊपर से फिंगर फिंगर भी छोटा होता है, तो क्या होता है ना, इस व्यक्ति बहुत इजीली गुस्सा करते हैं, उसको उनका अपने गुस्से में कंट्रोल नहीं रहता है। अगर इसमें से कोई चीज़ भी अगर चेंजेस होगा तो उस व्यक्ति का नेचर में थोड़ा भी चेंजेस आएगा। नेक्स्ट होता है स्क्वायर हैंड। स्क्वायर हैंड जैसे देख सकते हैं आप, इस फिंगर टिप्स होगा जो होगा स्क्वायर होगा, ये फिंगर टिप्स। तो स्क्वायर हैंड वाले व्यक्ति का नेचर कैसा होगा ना, ऐसा व्यक्ति बहुत ज़्यादा इमोशनली थिंकिंग नहीं करता है, वो बहुत प्रैक्टिकली हर चीज़ को सोचते हैं। ज़्यादा इमेजिनेशन इनके पास नहीं होगा, वो हर चीज़ को प्रैक्टिकल हिसाब से देखते हैं। अगर कोई सिचुएशन में, कोई परिस्थिति में आ गए तो उस व्यक्ति को एक प्रैक्टिकल वे में उसको डील करेंगे। यथार्थवाद जिसको बोलते हैं, ना कि पुराने जैसे तरीकों, जैसे जो परंपरा नियम होते हैं उसको नहीं फॉलो, नहीं वो करते नहीं है, वो प्रैक्टिकल वे में डील करते हैं। ऊपर से अगर किसी का भी स्क्वायर साइज का हैंड पाम होगा तो वैसे व्यक्ति नेचर कैसा रहता है, व्यक्ति लॉ एंड ऑर्डर हो गया, उसको बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते हैं, अपने कल्चर को, उसको उसको भी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते हैं। इसके बाद आप देख सकते हैं, हो गया हम तीसरा हैंड स्पैटुलेट हैंड। स्पैटुलेट हैंड देख सकते हैं, उसका फिंगर देखिए, इसका फिंगर एक जिसको हिंदी में चमत्कार बोलते हैं, चम्मच जैसा इसका ये होगा, चमटाकार चम्मचकार जिसको बोलते हैं। स्पैटुलेट हैंड का देखिए क्या नेचर इस व्यक्ति को रहता है। ऐसे व्यक्ति को जिस किसी में ऐसे हैंड होगा, इस व्यक्ति का क्या होगा ना, काम करने के लिए उनका जेस्ट मतलब उसका एनर्जी लेवल, उत्साह, एनकरेजमेंट बहुत ज़्यादा रहता है। लेकिन ऐसे पाम वाले व्यक्ति, उनको अंदर स्टामिना बहुत कम रहता है। इसके लिए ये बहुत इजीली एक्साइटेड हो जाते हैं, लेकिन हमेशा बहुत जल्दी डिससेटिस्फाइड, अनहैप्पी जिसको बोलते हैं अनसेटिस्फाई होते हैं, बहुत जल्दी भी अनसेटिस्फाई भी हो जाते हैं स्पैटुलेट हैंड वाले। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, हो गया फिलोसॉफिक हैंड। जैसे कि आप इस हैंड को देख सकते हैं, ये हैंड देखिए बहुत लॉन्ग, और उसका उसका जो गांठ देखिए बहुत प्रोमिनेंट होगा। ऐसे व्यक्ति जिसको होगा बहुत पढ़ाई में ज़्यादा फोकस करने वाले, या बहुत ज़्यादा तथ्यवादी, जो रीजनिंग है जिसको एनालिसिस बोलते हैं, ये हर चीज़ को अपने हिसाब से एनालिस करते हैं। इनके एनालिस करते, अगर कोई भी चीज़ को इतनी इजीली वो जो अगर किसी ना कि कुछ उनको बोल भी दिया, ऐसा कुछ बोल भी दिया, उसको हो भी गया, तो वो इस बात को इजीली बिलीव नहीं करेंगे। वो उसको रीजनिंग हिसाब से एनालिसिस वो एनालाइज करेंगे, उसके बाद ही कुछ चीज़ को वो ये करेंगे। ये बहुत ज़्यादा थिंकर जिसको बोलते हैं, थिंकर्स, बहुत ज़्यादा सोचते हैं, एनालाइज करते हैं, उसके बाद ही कोई डिसीजन लेते हैं। जब किसी का ऐसा फिलोसॉफिक जिसको हैंड होते हैं। नेक्स्ट चलिए, हो गया कॉनिक हैंड। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये हमारा कॉनिकल हैंड हो गया। अब इसका हैंड को देखिए, फिंगर टिप देखिए,
थोड़े राउंडेड होता है, इस फिंगर टिप सब राउंडेड होते हैं। ऐसे व्यक्ति क्या होता है ना, हमेशा ऐसा व्यक्ति अपने दिमाग के वजह अपने दिमाग के वजह अपने हार्ट को बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। ये एक्सट्रीम इमोशन में ऐसे कैरेक्टर जितने भी होगी वो एक्सट्रीम इमोशन में कोई ना कोई डिसीजन ले लेते हैं। तो इसलिए ये ऐसे व्यक्ति दिमाग अलावा बहुत ज़्यादा अपना दिल की सुनते हैं। और अगर अगर किसी का भी ऐसा कॉनिकल हैंड बोलते हैं, ऐसा किसी का होगा तो ऐसा व्यक्ति आर्टिस्टिक बेंट ऑफ माइंड के हिसाब से इनका बहुत अच्छा होगा। अगर वो इसी फील्ड में इसी लाइन में है तो उसका आर्टिस्टिक बेंट ऑफ माइंड के लिए ये बहुत अच्छा है। प्रैक्टिकली और जो हार्ड वर्क फील्ड वर्क के लिए इसे हैंड इस टाइप का ये अच्छा नहीं है। नेक्स्ट चलते हैं, हो गया हमारा साइकिक हैंड। जैसे आप देख सकते हैं हमारे ये 6 नंबर का हैंड है, साइकिक हैंड हो गया। इससे हैंड का क्या होता है, इसे फिंगर का आप देखिए, इसका फिंगर का पॉइंटर देखिए, नकल्स देखिए, इसको बोलते हैं गांड देखिए जिसको नॉट बोलते हैं, ये सब देखिए। ये फिंगर देखिए बहुत ही इनविजिबल होगा, ये सब गांड ये सब दिखाई नहीं दे रहा होगा। तो ऐसे व्यक्ति क्या होता है, ऐसे व्यक्ति एक ऑर्गेनाइज्ड वे में काम नहीं कर सकते। उनके काम करने की कैपेसिटी बहुत ज़्यादा लिमिटेड होती है, लिमिटेड उनकी कैपेसिटी होती है। और जैसे इसकी जो जिसका भी हैंड इस किस्म से होगा, साइकिक हैंड जिस शेप या डिजाइन में होगा, तो ऐसे व्यक्ति बहुत ही वर्ल्ड ऑफ ड्रीम में जी रहते हैं। अपने सपनों की दुनिया में ऐसे बोलते हैं ना, ड्रीम लैंड, ऐसे ही रहते हैं, रहना उनको पसंद है। नेक्स्ट आ जाता है मिक्स्ड हैंड। देखिए ये जो मिक्स हैंड है ये बहुत ही रेयर, 7 टाइप की हैंड है, बहुत ही रेयर हैंड होता है। ऐसे हैंड ज़्यादा किसी का होता नहीं है, क्योंकि ये हर छः जो मैंने जो प्रीवियस में जो 6 हैंड बोला, कॉनिकल हैंड, साइकिक हैंड, स्क्वायर हैंड, एलिमेंटरी हैंड हो गया, साइकिक हैंड हो गया, ये सब हैंड को मिलाकर एक एक उनका कैरेक्टर लाया होगा। तो ऐसे हैंड क्या होता है, तो जैसे हैंड क्या होता है ना, हर किसी का जो नेचर होता है एक जिसको बोलते हैं वर्सेलिटी जिसको बोलते हैं, उस हिसाब से हर किसी का ही नेचर रहता है। देखिए फ्रेंड्स, मैं वीडियो कंक्लूड करने से पहले एक चीज़ क्लियर कर दूँ। अगर ये तो हो गया सिर्फ हैंड की बात, अगर आप थोड़ा बहुत आप क्लियर कट से आप देखेंगे, बैक ऑफ द हैंड, फिंगर टिप, नेल, पाम साइज, फिंगर नॉट, पाम का कलर, फिंगर प्रिंट, नेल का साइज, अगर आप ये सब चीज़ क्लियर से फिंगर टिप हो गया, नेल का साइज हो गया, पाम कलर, इस सब चीज़ से भी आप क्या कर सकते हैं ना, जो आप किसी भी व्यक्ति का जो लड़का हो लड़की हो उसका अच्छा सा कैरियर कंसिस्टेंसी पे आप कर सकते हैं। लेकिन मैं बार बार एक चीज़ क्लियर कर रहा हूँ मेरे वीडियो को कंक्लूड करने से पहले, ये जो मैंने बोला इसे फिंगर के लेंथ बोला, पैम का साइज बोला, इससे आप 40 से 50% किसी आदमी का नेचर, उसका रवैया, उसका नेचर आप बोल सकते हैं। बाकी का जो 50% है, अब उसका हाथों की 3 मेजर लाइंस, इन्फ्लुएंस लाइंस, हाथों की जो सेकेंडरी लाइंस हो गई, उसी जो देखने के बाद आप 100% कन्फर्म कर सकते हैं कि व्यक्ति कैसा रहेगा, उसका नेचर क्या रहेगा। लेकिन मैंने जो बात चीज़ आपको अभी बोली, इससे आप 30 से 40% आप ये डेफिनेटली आप गेस कर सकते हैं इस व्यक्ति का नेचर कैसा रहेगा। ठीक है फ्रेंड्स, मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।